दो बार एमएलए बनकर भी मारता मंत्री वाला भी सोचता है नहीं, मंत्रियों ने बनाया तो संभावना आप में दिखा। हमारा तो नाती भी है, हमारा बचपन का साथी भी है, 2 बार एमएलए बने दिलाराम जी, दोनों बार राजकाज की पार्टी में बने। हम तो चितवाड़ में जोर लावे तो कभी लाया था, खैर आप बच निकले। आपकी मेहनत ज्यादा थी, माना कसम रखी रामचंद्र जी आप गिला जुटे रहे। तो उसमें 2 बार एमएलए बनकर भी मारता मंत्री वाला भी सौदा नहीं, मंत्रियों ने बनाया जो चेयरमैन ने बनाया जो हो चल लगी तो जितने से